इस्लाम की कुछ खूबसूरत बातें। इस्लाम में बेटियों को रहमत समझा जाता है, बोझ नहीं। हमें अपने अल्लाह से बात करने के लिए या दुआ मांगने के लिए किसी भी मिडिल पर्सन या मीडियम की जरूरत नहीं है। वी हैव अ डायरेक्ट कनेक्शन विद आवर गॉड। नमाज पढ़ते वक्त सारे मुसलमान एक लाइन में खड़े होते हैं, बिकॉज इस्लाम में रेसिज्म और कास्टिज्म की कोई जगह नहीं है। एवरीवन इज इक्वल बिफोर अल्लाह।